वीवर ये हमारे पास स्लिंग शॉट है, तो आज हम निकले शिकार पे, तो हमारा पहला शिकार है। चले जी चलते हैं आगे। ले जाओ, ये है जी डाउ टाइटल डाउ। थैंक एक को हमने गिरा लिया, तो दूसरे भी इसको चेक करने के लिए आ रहे हैं। बगला जो है ना नीचे लेटा हुआ है, वो सटाने काफी बड़ा लगा। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अब भाग रहा है यार, ख्याल करो। इसके पर खोलो, पर खोलो, दिखाओ व्यूअरों को। व्यूअर ये देखें कितना बड़ा बगला है। माशाल्लाह हेड शॉट हुआ ऐसे तो तजुर्बा। जाओ जाओ लेकर आओ। मैंने पकड़ लिए थे। ये हमारी स्लिंग शॉट है दोस्तों। जो नए दोस्त हैं हमारे, और चैनल को लाइक लाजमी करें और सब्सक्राइब भी कर दें। हम करते हैं। बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। चलो जी कवर करो इसे। बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। भागने ना पाए। कैसा निशान था? निशान अच्छा था, बहुत था। इसके विंग पर लगा है, लगता तो है। पार पे लग गया, पार पहुंच चुका है इसका। सीधी बात है ना, तो हमने कौन सा कहा भाई ये कूंच की नस्ल है। ये देखो जी, नड़ी फूल बैठा हुआ है, हम इसको करेंगे हिट। नड़ी फूल? हाँ नड़ी फूल। ऊपर हो जाओ, ऊपर हो जाओ यार, ऊपर हो जाओ। हाँ बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। जाओ भी नड़ी फूल को लेकर आओ। बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। नड़ी फूल को लेकर आओ और दिखाना भी। जाओ जाओ। पकड़ ले। हाँ पकड़ा गया नड़ी फूल। दोस्तों ये जो है ना, ये हमारे पास स्लिंग शॉट है। ब्लैक बैंड लगे हुए हैं तस्वीर भाई वाले।
छूट गई। वाह जी वाह, ये होते हैं शिकारी। नहर गुनी से पे आए भी पे आए। दोस्तों ये स्लिंग शॉट है हमारे पास, ये वाली। तो बगले को हमें टारगेट किया है, तो बहुत तेज है। ओए होए होए, आधा किलो वाली मुर्गी है ये। ये को लग गया है, ये उठा लो। करो जी हाँ, मैना हिट हो गई है जी। दोस्तों ये हमारी जो है ना गुलेल है, ये, और ये है एमो। देखते हैं ये नड़ी फूल कैसे गिरता है नीचे। ऐसे गिरता है नड़ी फूल। अब लगाते हैं दूसरे को। कहाँ भाग रहे, रुको जरा, थोड़ा सब्र करो। और को भी लग गया है, तो उसको जाके उठाते लाओ। जाओ भागो, भाग रहा है। पकड़ लो, पकड़ लो यार, पकड़ लो, क्या कर रहे हो। हाँ तो ये है नड़ी फूल। नड़ी फूल, ब्लैटी फूल, यही है जिसको नड़ी फूल कहा जाता है। लेकर आओ इसे, वीवरों को दिखाओ नड़ी फूल। दोस्तों ये नड़ी फूल है, इसके पर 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 खोलो इसके। हाँ ये नड़ी फूल होता है। इसको, इसका चेहरा इधर करो, इधर करो, चेहरा चेहरा इसको दिखाओ। हाँ ये है नड़ी फूल, वही हैप्पी नड़ी फूल। कैसा निशाना था दोस्तों।